हाय फ्रेंड्स, हर हर महादेव। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। देखिए, एलपीजी का शॉर्टेज तो हर कहीं चल रहा है, राइट। बट ये प्रॉब्लम बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगी। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे फूड्स शेयर करना चाहती हूँ जिसमें आपको एलपीजी की यूज़ ना हो और उतना ही न्यूट्रिशियस हो। कुछ ऑप्शंस मैं शेयर करना चाहती हूँ। आई नो ये थोड़ा डिफ़िकल्ट है कि जो एलपीजी में कुक्ड फूड होता है वो तो हमारे फर्स्ट चॉइस है ही, बट साथ में ऐसे कुछ न्यूट्रिशियस फूड्स भी हैं जो बिना एलपीजी के भी बहुत न्यूट्रिशियस होते हैं और हमारे लिए अच्छे होते हैं। सो उन सब में सबसे पहले नाम जो इंडियन फूड है, और आई थिंक ये काफ़ी ट्रेडिशनल है, काफ़ी देसी फूड है, स्पेशली समर्स के लिए बहुत अच्छा होता है, और वो है सत्तू। सो आप लोग तो सबको पता ही होगा कि सत्तू कितना न्यूट्रिशियस होता है। ओनली थिंग इज़ दैट यू हैव टू जस्ट ऐड वाटर एंड देन यू हैव टू कंज्यूम। आप इसे स्वीट में भी ले सकते हैं या तो फिर आप इसको थोड़ा सॉल्टी वर्जन में भी ले सकते हैं, और ये काफ़ी न्यूट्रिशियस होता है स्पेशली समर्स में। सो इससे भूख भी नहीं लगती, और जो डाइटिंग करना चाहते हो उनके लिए भी ये बेस्ट ऑप्शन। सेकेंड जो फूड ऑप्शन है वो है बनाना प्लस मिल्क। सो बनाना प्लस मिल्क यूजुअली फास्ट में लोग खाते हैं। उसमें थोड़ा सा इलायची हम डाल सकते हैं, थोड़ी शुगर हम डाल सकते हैं। सो इसमें भी एलपीजी को उसमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एंड इट इज़ अगेन न्यूट्रिशियस फॉर आवर हेल्थ, स्पेशली इन समर्स। एंड जो भी डायबिटिक पेशेंट्स हैं वो चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं शुगर। सो आप ये भी ले सकते हैं, ये भी गुड ऑप्शन है। जो थर्ड ऑप्शन है वो है स्प्राउट्स। सो स्प्राउट्स को भी हम सोक करके उसको आप रॉ कंज्यूम कर सकते हैं। दैट इज़ अगेन उसमें उसमें प्रोटीन्स होते हैं, सो दैट इज़ अगेन गुड फॉर हेल्थ। उसमें भी आप थोड़ा सा टमाटो वॉट एवर यू वॉन्ट टू, आप उसका स्प्राउट्स की चाट आप बना सकते हो। सो दैट इज़ अगेन गुड फॉर हेल्थ। ओके, सो ये भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन इज़ दही चूड़ा। ये भी अगेन एक बहुत ही अच्छी डिश है, और ये भी आप कंज्यूम कर सकते हैं एज़ वेल। महाराष्ट्र में तो ये डिश बहुत ही फेमस है, और वो डिश का नाम है गोपाल काढ़ा। सो एवरीबडी लव्स इट। उसमें आप थोड़े फ्रूट्स डाल सकते हैं। सो स्पेशली समर्स में तो ये बहुत अच्छे होते हैं। फ्रूट चाट, कुकुम्बर सैलेड, it is again a healthy option, right? So instead of momos and this fast foods, आप ये सारी ऑप्शंस आप ले सकते हैं। मैं और भी आपको आगे में बताऊंगी। जैसे रायता है तो आप रायता में आप एक थोड़ा डिफरेंट वर्जन आप दे सकते हैं, दैट इज़ बीटरूट रायता आप दे सकते हैं। ओके, बीटरूट सैंडविच आप ले सकते हो, दैट इज़ ऑल्सो ए गुड ऑप्शन। सो ये सारे ऑप्शंस हम ट्राई कर सकते हैं जिसमें एलपीजी की ज़रूरत नहीं पड़ती। ओके, सो डेफिनेटली ऑप्शंस ट्राई करिए जो न्यूट्रिशियस तो है ही, और एलपीजी हम थोड़ा सा लेस कंज्यूम कर सकते हैं, और ये जितनी भी डिशेस मैंने बताए इसमें एलपीजी की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ओके, so that's all for today. Stay blessed, stay positive. Har Har Mahadev.